एक किसान था। वो आम का सारा जूस पी जाता है, लेकिन फिर भी उसका पेट नहीं भरता। भूख और गुस्से में वो बेचारे कबूतर को पकड़कर जमीन पर पटकने लगता है। कबूतर रोता नहीं, बल्कि चुपचाप एक बीज उठाकर जमीन में लगाता है। वो बीज था अमरूद का। कबूतर रोज उस पौधे में पानी डालता है। धीरे धीरे उसमें हरे भरे पत्ते आते हैं और फिर पेड़ लहलहाता है। जल्दी ही पेड़ पर ढेर सारे मीठे अमरूद लग जाते हैं। कबूतर एक ट्रैक्टर लाता है, उसकी ट्रॉली अमरूदों से भर देता है और किसान के घर ले जाता है। किसान हैरान रह जाता है कि जिस कबूतर को उसने सताया था, वही उसकी भूख मिटाने के लिए इतना बड़ा काम कर गया। अब कबूतर जोर जोर से रोने लगा। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें।